हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। देखिए आज आपके लिए लेके आई हूँ कि आप कैसे वहाँ पर टाइपिंग करेंगे एग्ज़ामिनेशन हॉल में। तो देखिए इसी तरह का कुछ अप एंड डाउन वाला आपका सॉफ्टवेयर वहाँ पे भी आपको मिलेगा। तो इसी तरह का आपको ये सॉफ्टवेयर पे अच्छे से तैयारी कीजिए। किसी ने मेरे से पूछा है कि MS वर्ड में तैयारी कर लें तो वो भी इनफ रहेगा। तो मेरे हिसाब से शायद अगर आप सॉफ्टवेयर में करें तो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि आपको ये आदत बनी रहेगी, एग्ज़ामिनेशन हॉल में कोई दिक्कत नहीं होगी फिर। और कुछ स्टूडेंट्स अभी भी पूछ रहे हैं कि मैम इतने मार्क्स हैं, हमारा हो जाएगा सिलेक्शन या नहीं। तो भाई ये चीज़ें आप छोड़कर बिल्कुल इस चीज़ पर ध्यान दीजिए कि इस टाइम आपको बस टाइपिंग की तैयारी करनी है। होना ना होना तो बहुत बाद की बात है। हमें एक्चुअल में बिल्कुल नहीं पता कि जनरल, EWS, OBC, SC ST की कहाँ तक मेरिट जाने वाली है, लेकिन जिस हिसाब से रिज़ल्ट्स आ रहे हैं उस हिसाब से जो मेरिट आपको बताई गई है, 3 to 4 मार्क्स मैंने एक्स्ट्रा बताए हैं आपको, जितनी भी कट ऑफ अभी दी गई है। तो आप सबका सिलेक्शन हो जाना चाहिए, जो भी 3 to 4 मार्क्स ऊपर आ रहे हैं हो जाना चाहिए बिल्कुल। तो इसलिए बेफिक्र होके बहुत अच्छे से आप टाइपिंग की तैयारी कीजिए। जिस भी कैटेगरी में आप हैं अपनी कैटेगरी से 3-4 नंबर ऊपर लगाइए और बहुत अच्छे से टाइपिंग की तैयारी कीजिए। कहीं कहीं तो ऐसा भी हो सकता है जैसे SC ST हो गए कि उसमें 2-3 नंबर ही का ही फ़र्क देखने को मिले। मतलब इस एग्ज़ाम में हम कुछ कह नहीं सकते हैं। तो बहुत अच्छे से इसकी तैयारी कीजिए। मुझे तो टाइपिंग अच्छे से आती नहीं है, नहीं तो मैं भी टाइपिंग करके आपको दिखाती। तो बहुत अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कीजिए, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए कि कैसे होगी कैसे नहीं होगी, सब बहुत अच्छा हो जाएगा। और अपनी टाइपिंग 30+ करने की कोशिश कीजिए ताकि आपको एग्ज़ामिनेशन हॉल में किसी भी तरह की कोई परेशानी ना आए। बस DV आप लोगों का सबका हो ही चुका होगा। मुझे नहीं लगता है कि किसी के भी DV में किसी तरह की प्रॉब्लम आई होगी। और आपको जो 7 डेज़ का टाइम दिया गया होगा, अगर प्रॉब्लम भी आई होगी तो उसे आप क्लियर कर लें और अपने टाइपिंग पर बहुत अच्छे से ध्यान दीजिए। और कोई स्टूडेंट ये भी पूछ रहे हैं कि मैम नेक्स्ट वैकेंसी कब आएगी। तो जहाँ तक उम्मीद कर रहे हैं लगभग मार्च अप्रैल तक आपको न्यू वैकेंसी देखने को मिली जाएगी। तो तैयारी करते रहिए बहुत अच्छे से, बिल्कुल भी निराश मत होइए, क्योंकि जो इस एग्ज़ाम में नहीं निकले हैं वो अगले एग्ज़ाम में निकल जाएंगे। अभी तो देखिए बहुत से लोग ऐसे भी होंगे, कुछ तो होंगे ही ऐसे कि जो कनिष्ठ सहायक में, फॉरेस्ट गार्ड में या कहीं निकले होंगे, तो क्या पता वो भी अपनी सीट खाली करेंगे। और मैं तो सबसे यही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि जिसका एक भी एग्ज़ाम में हो जा रहा है, चाहे वो पटवारी के हुए, चाहे वो आपके कनिष्ठ सहायक वाले हुए, फॉरेस्ट गार्ड वाले हुए, तो प्लीज़ आप अपनी अपनी वैकेंसी में आप सब ज्वाइन कर लीजिए ताकि सबको मौका मिल सके जो बच्चे मेहनत कर रहे हैं। तो प्लीज़ इधर उधर आपकी वजह से ये सीटें ख़राब ना हो, ध्यान रखिए सबका बहुत अच्छे से। और असिस्टेंट अकाउंटेंट के लिए यही है कि आप बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए। अगर कोई और परेशानी आपको आ रही है, बस अब आप अपने मार्क्स का बिल्कुल मत पूछना कि होगा या नहीं होगा, क्योंकि इस चीज़ को आप दिमाग से निकाल दीजिए और बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए टाइपिंग की। बाकी तो जब फाइनल रिज़ल्ट आएगा तभी हमें पता चलेगा कि किसका सिलेक्शन हुआ है किसका नहीं। लेकिन जिनके भी मार्क्स 2-3 नंबर ऊपर हैं, बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए और कॉन्फिडेंट होकर आप एग्ज़ामिनेशन हॉल में जाइए। बीच बीच में आपको इसी तरह की मोटिवेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी। और आपने देख लिया होगा इसका फॉर्मेट, तो ये है सोनमा टाइपिंग ट्यूटर। तो आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और इससे आप तैयारी करते रहिए, चाहे इससे करिए, और भी बहुत सारे हैं, तैयारी करते रहिए और आपको बहुत जल्दी आपकी स्पीड भी बहुत अच्छी हो जाएगी। और डरना बिल्कुल नहीं है। तो बी कॉन्फिडेंट। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।